सो हे गाइज, बहुत ज़्यादा शर्म आ गई है मेरे को। मैं पहली बार ना व्लॉग कर रहा हूँ और हम करने जा रहे हैं अपना फर्स्ट पीसी बिल्ड, जो मैंने सारे पैसे अपने पापा से लिए हैं। तो उन्होंने बड़ी ही मन्नतों के बाद दे दिए हैं और मैं पता नहीं वीडियो वहाँ पे जाके बना पाऊँगा नहीं बना पाऊँगा। अपने गेमिंग रूम में ये रखा पीछे लैपटॉप, कहूँगा ये रहा। तो देखते हैं, फिर चलते हैं। हम जा रहे हैं फ़िलहाल नेहरू पैलेस में एंड दुकान पे जाएंगे। कॉस्ट टू कॉस्ट नाम की एक शॉप है, वहीं पर ही जाएंगे। मैंने उस पर गूगल पे रिव्यूज़ देखे हैं, काफ़ी सारे लोगों ने बढ़िया बढ़िया रिव्यूज़ दिए हैं। तो चलिए वहीं पे ही चलते हैं। सुबह के 10-11 बजे हम पहुंच गए थे कॉस्ट टू कॉस्ट नेहरू प्लेस में। इनकी शॉप है, तो हमने निर्णय यही लिया था कि हम इनके यहीं से ही अपना पीसी बिल्ड करवाएंगे। एंड बिलिंग वगैरह सब कुछ कंप्लीट हो गया था। उसके बाद हमारे सारे कंपोनेंट्स निकल के बाहर आ गए थे जो भी हमें अपने पीसी में डलवाने थे। तो मैं सबसे पहले आप लोगों को ये दिखा देता हूँ कि हमने अपने सीपीयू में कौन कौन से पार्ट्स डलवाए हैं, क्या क्या चीज़ें डलवाई हैं। तो आइए देखते हैं। बता दो आपको। 1700X 650 में अपना गेमिंग एक्स मदरबोर्ड, 16 की 2 रैम, 16 DDR5 रैम होगी। ठीक है। 750 में आपका 80+ गोल्ड SMPS, 30X 3060 Ti, ये 8GB का WindForce OC डुअल फैन ग्राफिक होगा। प्रोसेसर कलर हो गया 2 फैन का, और SSD 1TB की NVMe SSD होगा। हमने अपने पीसी के अंदर Ryzen 9 7900 के करके प्रोसेसर है, तो वो डलवाया है, जिसके अंदर 12 कोर्स एंड 24 थ्रेड्स हैं। एंड जो कि मेरे को काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ा है, आई नो, लेकिन अपनी नीड के हिसाब से मैंने इसको लिया है, अपनी नीड को देखते हुए। एंड बाद में हमारा कैबिनेट भी आ गया था जो हमने सिलेक्ट किया था, C301 क्लास गीगाबाइट का ही हमारा मदरबोर्ड है। एंड मैक्सिमम चीज़ें जो हैं वो मैंने इस सीपीयू में, अपने सिस्टम में मैक्सिमम चीज़ें गीगाबाइट की ही लगवाई हैं। ग्राफिक कार्ड एंड मदरबोर्ड एंड पूरा कैबिनेट भी। एंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कैबिनेट के अंदर काफ़ी ज़्यादा कलर्स थे। ये इन्होंने डेमो के लिए, मतलब देखने के लिए, अगर कोई आएगा उसको देखना है कि मतलब चूज़ करने के लिए लगा रखा है कि आप लोग चूज़ कर सकते हो इनमें से। तो मैंने ये गीगाबाइट का लिया क्योंकि ये अच्छा लग रहा था मुझे काफ़ी ज़्यादा। एंड इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया थी, उन्होंने ये वाली चीज़ खुद कही थी। एंड यहाँ पर आप लोग बिल देख ही सकते हो, अपनी एक किडनी और अपना एक बालक है, उसकी भी किडनी बेच के, ओके जिसकी किडनी बेच के फिर ये वाला पीसीयू हमने पीसीयू बोल रहा हूँ, सीपीयू हमने बिल्ड कराया। एंड अब आप लोग यहाँ से इस पीसी बिल्डिंग को, मतलब यहाँ से ये पीसी बिल्ड होना स्टार्ट हो गया है, एंजॉय कर सकते हो। अगर आप लोगों को ये नहीं देखना है तो आगे आप स्किप कर सकते हो या Fast2X पे देख सकते हो इन्होंने कैसे कैसे बिल्ड करा। वैसे ये जो भैया थे, ये जो बिल्ड कर रहे थे, ये बोल रहे थे मैं जब 12th पास करी थी तब से मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ। एंड आप इनका फेस देख के अंदाज़ा लगा सकते हो ये मतलब कितने ज़्यादा ओल्ड हो गए हैं उस हिसाब से। तो इनको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज है इन चीज़ों के बारे में, तो ये काफ़ी ज़्यादा जल्दी जल्दी काम कर रहे हैं, आप लोग देख ही सकते हो। मैंने इस वीडियो की स्पीड भी नहीं इंक्रीज़ करी, जब भी ऐसे लग रहा है कि पता नहीं मैंने ये मतलब 1.5x की स्पीड पे चला रखा है, मतलब लिटरली ही इज़ वेरी फास्ट। सो आप लोग यहाँ से एंजॉय कर सकते हो एंड बताना कैसा लगा। एंड मैंने कंपोनेंट सही डलवाए हैं कि नहीं, ये वाली चीज़ मत बताना, क्योंकि अगर कोई कंपोनेंट डलवाने के बाद अगर आप बोलोगे नहीं भाई तेरे को वो डलवाना चाहिए था, वो सस्ता था, वो अच्छा था, या जो भी है, तो ऐसा बुरा सा फील आता है ना, तो मत बताना, ठीक है। मैं पहली बोल रहा हूँ, मत बताना। फिर ऐसा लगता है कि भाई क्यों नहीं लिया, वो पहले देख लेते। क्योंकि देखो जितना नॉलेज था उतना किया, जितने लोगों से मैं पूछ सकता था, कम से कम 7 से 8 लोगों से पूछने के बाद मैंने ये फाइनल डिसीजन लिया इस पीसी को बिल्ड करने का, इस पीसी के कंपोनेंट्स को बिल्ड करने का। तो इसलिए आप लोग ये मत कहना कि भाई तेरे को ये डलवाना चाहिए था, तेरे को ये डलवाना चाहिए था। अब जो आ गया वो आ गया, ये रिटर्न भी नहीं हो सकता, ना रिप्लेस हो सकता है। तो इसलिए आप प्लीज़ ऐसा मत बोलना, बस जो है देख लो। तो आप लोग बताना मुझे देख के आप लोगों को कैसा लगा पीसी बिल्ड, एंड मैंने अच्छा करा है या फिर नहीं, बस ये बता देना येस एंड नो। अगर आप लोगों ने येस लिखा होगा तो मैं समझ जाऊँगा कि हाँ ठीक है चलो, एंड अगर नो लिखा होगा तो ठीक है चलो कोई दिक्कत नहीं है, फर्स्ट टाइम है तो इसलिए जैसा भी बना है वैसा बना है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ से पीसी बिल्ड देखो कैसे कैसे बिल्ड हुआ है। एंड मैं यहाँ से अब अपनी वॉइस को कर देता हूँ स्टॉप, एंड आप मज़ा लीजिए बैकग्राउंड सॉन्ग्स का।
सो गाइज़ यहाँ पर आ चुके हैं एक प्रॉब्लम। जो मेरा वीडियो था वो अराउंड 28 सेकंड या 27 सेकंड के आसपास था एंड यूट्यूब ने कहा कि अगर आप लोग किसी फ्रेश चैनल पे अपनी ये वाली वीडियो अपलोड करते हो तो वो नहीं होगी, क्योंकि एक लिमिटेशन लगा रखी है यूट्यूब ने कि आप 15 मिनट से ज़्यादा की वीडियो अपलोड नहीं कर सकते। तो और मैं ये एडिट सब कुछ हो गया था, अपलोड कर रहा था, तो इसको फटाफट से 2 हिस्सों में बांट देते हैं। तो इसको मैं 2 हिस्सों में बांट रहा हूँ, ठीक है। आप लोग दूसरा पार्ट इस वीडियो के एंड होने के बाद देख सकते हो, जो कि दूसरा पार्ट होगा, इसका सेकंड पार्ट होगा। सो सॉरी फॉर दैट, क्योंकि मेरे को करना पड़ रहा है एंड ये वाला रूल मेरे को नहीं पता था, वरना मैं 15 मिनट के अंदर खुद से एडजस्ट करके बनाता एंड वो फिर मेरी सारी एडिटिंग की मेहनत बेकार चली जाएगी जितनी भी मैंने यहाँ पे करी है। तो सॉरी फॉर दैट। तो आप लोग सेकंड पार्ट देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा मैं। ओके, बाय।